हेलो गाइस, असैसिन सुप्रीम इज बैक विद अनदर वीडियो। आज की वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, तो जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख लिया होगा कि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि असॉल्ट राइफल से स्नैपिंग कैसे करी जाती है। ये क्या मैं आप सोच रहे होंगे कि ये पॉसिबल है या फिर ये बस चूतिया काटने की वो निंजा टेक्निक है। तो एक्चुअली में आप ऐसे तो नहीं हो कि असॉल्ट राइफल से स्नाइपिंग करो। यहाँ पे स्नाइपिंग का मतलब वो नहीं कि एक शॉट में बंदा गया हेडशॉट पक, ये नहीं। इसका मतलब मैं ये बताने वाला हूँ आज की वीडियो में, जैसे आपके पास कभी कभी कुछ ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं जहाँ पे आपको मजबूरी होती है कि जैसे सामने पास स्नाइपर है और आपके पास केवल असॉल्ट राइफल्स हैं, तो आप किस हिसाब से सरवाइव करो सिचुएशन को। यहाँ पे बस बेसिकली मैं उस चीज़ को टारगेट करने वाला हूँ। ये बेसिकली लास्ट सर्कल या मिड सर्कल्स में आएगा ऐसा केस। तो अपनी वीडियो चालू करते हैं एक्सप्लेनेशन छोड़ के। तो सबसे पहले आपको क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, उसका नाम है सेल्फ कॉन्फिडेंस। कभी कभी क्या होता है, हम लोग का जोन साथ नहीं देता है और हम लोग अपने हिम्मत भी हार जाते हैं। अब तो मैच गया भाई, छोड़ो भाई, अब क्या जीतेगा भाई, वापस आ जाए। तो अगर आपके पास स्क्वाड है, ट्रियो हो आप या डुओ हो, तब भी आप एक ऐसा काम कर सकते हो कि सामने वाले बंदे मतलब हालत ख़राब कर सकते हो आप उनकी। क्योंकि भाई तुम असैसिन सुप्रीम हो, या फिर अपना अपना नाम ले लो असैसिन सुप्रीम की जगह। आप भाई कुछ भी कर सकते हो लॉबी में, क्योंकि आप उन 100 बंदों में से एक हो। ऐसा नहीं कि आप डायनामो, आप मॉर्टल हो, आप कुछ भी हो, लेकिन भाई आप हो। इसलिए खुद पे उतना भरोसा रखो, ठीक है। आप 2-3 लाख लोगों को पछाड़ के इस दुनिया में आए हो, समझ जाओ इसे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, समझे। इसलिए आप उन लाखों में से एक हो, और ऐसे दुनिया में काफ़ी हैं, लेकिन उनको भी तुम्हें बीट करना है अब। तो वीडियो तो क्या आप कर सकते हो, जैसे आप मान लो 3-4 बंदे हो, तो आपके पास क्या सिचुएशंस आती हैं, जैसे कि मान लीजिए बंदे आपके इस पोजीशन में होंगे। ट्रेनिंग मोड में बता देते हो, जैसे यहाँ पे आपके कुछ एनिमीज हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि जैसे मेरे पास तो 3x है, कभी कभी आपके पास 2x होगा, रेड डॉट होगा, और भी पूरे पूरे से स्कोप होंगे। तो आपको करना क्या है यहाँ पे इस सिचुएशन में, तो देखिए, अगर उनके पास स्नाइपर हो तो आपको बेसिकली उन पे एक प्रेशर बना के रखना है, क्योंकि असॉल्ट राइफल्स मतलब डैमेज ठीक ठाक कर देती हैं, ठीक है। तो आपको बेसिकली करना क्या है, आपको एंगल्स बदल बदल के उन्हें शॉट देने हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरे पास 3x था, तो मैंने अपनी M4 को सिंगल में लगाया। वैसे मैं बेसिकली प्रिफर करूँगा, अगर आप लॉन्ग रेंज प्लेयर या मिड रेंज प्लेयर हैं, तो हमेशा एक ऐसी गन रखिए जो ज़्यादा प्रिफरेबल रहती है। जैसे M416 है तो अच्छी गन, लेकिन क्या उसमें दिक्कत है, थोड़ा सा डैमेज कम है। इसकी जगह मैं M16A4 प्रेफर करूँगा, अगर आप क्लोज कॉम्बैट और लॉन्ग रेंज ठीक खेल लेते हैं और असॉल्ट आपकी थोड़ी सी ख़राब है। नहीं तो आप M4 के लिए जाएँ, कोई दिक्कत नहीं अगर आपकी असॉल्ट अच्छी है। आपको करना क्या है, आपको जैसे मान लीजिए बंदा यहाँ था, तो आपको उसे शॉट देना है थोड़े थोड़े। आपने दिए 2-3 शॉट, आपको 1-2 शॉट कनेक्ट हुआ, ठीक है। आपको अपना एंगल बदलना है, ठीक है। आपने एंगल बदला, फिर मारा। अब आपके पास जोन में बचे 30 सेकंड, फिर आपने एंगल बदला। अपने आप टीममेट्स को भी बोल दीजिए एंगल बदल बदल के शॉट दे, अगर उनके पास स्नाइपर नहीं है, या उनके पास है तो और भी अच्छी बात है, आप उस सिचुएशन से निकल सकते हैं। आपने फिर थोड़े से शॉट दिए, ठीक है। ऐसे आप थोड़ा थोड़ा क्या कोशिश करिए, आप थोड़ा थोड़ा क्लोज इन करते रहिए। उससे क्या रहेगा कि आपके पास रेंज कम हो जाएगी। जैसे मान लीजिए अब आप यहाँ तक पहुँच गए, आपने उन्हें ठीक ठाक शॉट दिया, और कुल मिला के आपने 1-2 बंदा नॉक कर दिया, फिर नहीं भी कर पाया, कोई दिक्कत नहीं है। पर आपने क्या करा इतने देर में, क्या आपने मजाक करा? नहीं नहीं, आपने क्या करा इतनी देर में, उनका वेस्ट हेलमेट थोड़ा थोड़ा डैमेज कर दिया। इससे क्या एडवांटेज मिलेगा आपको, आपको ये एडवांटेज मिलेगा कि आपने उनका वेस्ट और हेलमेट तो डैमेज कर दिया है। अब आपको क्लोज कॉम्बैट में इसका 100% गारंटीड बेनिफिट मिलने वाला है। अब कैसे मिलेगा,
वो तो आप मैच ही में देख लीजिएगा। तो अपने सारे टीममेट्स को अगर बुला लीजिए, और तब बुलाइएगा जब बंदे आप एक दो नॉक कर दें। आपने जैसे ही एक दो बंदे नॉक करे, आपको सेकंड काम करना है, स्मोक डालना है और घुस जाना है। और बंदे कहीं भी हैं, ऐसे कवर लिए हैं, तो आपको आराम से उन्हें एक एक करके पेलते जाना है। क्योंकि ज़्यादा रिवाइव करेंगे, आपको नेट्स करना है, आप डबल प्रेशर क्रिएट करिए। आप दो दो एंगल से जाइए, आप दो दो एंगल से जाने के बाद अब उस सिचुएशन से भी बाहर निकल आएंगे, और वो गेम आपको गारंटेड याद भी रहने वाला है काफ़ी समय तक। क्योंकि भाई कभी भी पबजी में तो हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि फिर हम लोग का कॉन्फिडेंस फिर ऐसे ही गिरता जाता है, हम लोग कैंपर बन जाएंगे ऐसे धीमे धीमे। इसलिए आपको कभी भी हार नहीं माननी दोस्त, ठीक है। अगर आपने जिस दिन हार मान ली, उस दिन से आपका गेम खत्म। खत्म है भाई। आप कैंपर बन जाओगे पूरे प्योर। आपकी क्लोज ना एकदम बेकार हो जाएगी। मैं भी अभी जब पबजी में बड़े पबजी में एक दो महीने बाद आया था, एक दो के 6 महीने बाद आया था, तो मेरी क्लोज कॉम्बैट एकदम ही बेकार हो गई, तो मैं कैंपिंग करके खेलने लगा। फिर ब- पता नहीं मुझे क्या हुआ, मैंने टीडीएम मैचेस लगाया, ठीक ठाक किल्स निकल आए। तो उसके बाद से फिर थोड़ा क्लोज कॉम्बैट और लॉन्ग रेंज का प्लेयर मैं बन गया। हाँ, तो कुल मिला के इस वीडियो में बस मैं यही टेक्निक्स की बात करने वाला था कि अगर आप बुरे से जोन में फंस जाएं, जहाँ पे आपको जोन में भी जाना है, सामने वाले बंदों पे भी रश करना है, तो आप किस हिसाब से करें। अगर उनके पास स्नाइपर है और आपके पास केवल असॉल्ट राइफल है, वैसे टाइटल में तो मैंने स्नाइप करने बताया था, लेकिन हाँ, अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो आपको M4 से स्नाइप करना पड़ेगा भाई, या फिर उन्हें एक असॉल्ट देना पड़ेगा। लेकिन आप अगर असॉल्ट प्लेयर नहीं हो, तब तो भाई आपको सिंगल टैप पे खेलना पड़ेगा ना। तो मैं सिंगल टैप पे आपको कर करके, सिंगल में करके आपको अलग अलग एंगल से उनको शॉट देने हैं, ठीक है। कोई भी मतलब प्लेयर हो, उसको हार नहीं माननी चाहिए भाई, मैं ये मानता हूँ। भले उसकी सिचुएशन कितनी बुरी हो, निकाल आते हैं भाई, हर बंदे निकाल आते हैं। तो आपको थोड़ा बहुत डैमेज देना है, इससे उनकी आर्मर लॉस डैमेज हो जाए। फिर एंगल बदलिए, फिर शॉट दीजिए। ऐसे बदल बदल के भाई आप उनकी आर्मर लॉस डैमेज कर दिया आपने, ठीक है। तो उन पे भाई प्रेशर आपने डेवलप कर दिया बहुत हाई का। तो आपको फिर थोड़ा सा क्लोजिंग करना पड़ेगा, एंगल बदलिए, और जितना हो सकेगा भाई अपनी टाइमिंग सुधारिए। टाइमिंग सुधारने से क्या होगा ना भाई, टाइमिंग सुधारने से ये होगा कि आपको शॉट्स भी कम पड़ेंगे, आपको भी आर्मर लॉस कम डैमेज होंगे। होंगे आपके भी, लेकिन उनसे कम, क्योंकि आप कई सारे एंगल से मार रहे हो उन्हें। और स्नाइपर तो भाई एक ही जगह एम करे रहते हैं, ठीक है। तो आपको यही करना है कि उनको अलग अलग एंगल से शॉट देकर उनकी आर्मर डैमेज करनी है, और कोशिश करना है कि एक दो बंदे नॉक करते, क्योंकि बाद में स्मोक करेंगे। स्मोक में उनको एक बंदा पक्का रिवाइव देगा, दो बंदे बचेंगे, आपको स्मोक कर करके उनमें से भी एक कुछ को डैमेज देने। फिर जैसे आप क्लोजिंग कर देंगे, बस खत्म काम। जोन में जाइए, लूटिए। और भाई लेकिन लूटने से पहले क्या करना है, आपको स्मोक बिछाने पड़ेंगे, क्योंकि ये सर्कल छोटा है, और भी बंदे अट्रैक्ट होंगे बुलेट से, ठीक है। साउंड से आपकी जो अब फाइट हो रही होगी, आपने यहाँ मार दिया, लेकिन बाद में मर गए तो उससे फायदा क्या। इससे अच्छा आराम से पेल दीजिए। तो भाई कभी भी हार मत मानना, बस और पेल देना, यही था। और अगर वीडियो भाई सही लगा हो कुछ भी, तो लाइक कर देना बस। और कमियां निकालना ना भूलना, एक कमी तो निकाल देना, और साथ में एक पॉजिटिव चीज जो मैंने बताई उसमें से आपको लगी हो, ठीक है।